बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मेरी आज की वीडियो उन दोस्तों के लिए है जो कि ये कंप्लेंट करते हैं कि उनकी खांसी जो है वो नहीं ठीक होती। चाहे गर्मी है, चाहे सर्दी है, उन्होंने वैक्सीनेशन भी करवा ली इन्फ्लुएंजा की, लेकिन उनकी खांसी जो है वो नहीं ठीक होती। आज की इस वीडियो में मैं चंद घरेलू ऐसी चीज़ें बताऊँगा और एक उनका मिक्सचर सा आप नुस्खा बना के इस्तेमाल करेंगे, जिसके बाद आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और नई से नई खांसी जो भी है, चाहे वो बलगम वाली है, चाहे वो सूखी है, वो ऑटोमेटिकली जो है वो 4, 5, 6 दिन, 8, 10 दिन जो पुरानी से पुरानी है, वो तकरीबन ये नुस्खा 3 वीक्स के अंदर-अंदर जो है आपकी पुरानी दायमी खांसी भी जो है वो ठीक कर देगा। मेरा नाम है डॉक्टर उन्नीब खालिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर मीट्स डॉक्टर। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर लाज़मी कीजिएगा। इस नुस्खे में जो सबसे पहले चीज़ है वो है काली मिर्च। काली मिर्च जो है वो हमारी जो बलगम है उसको पतला करती है और दूसरे नंबर पे पतला करके साफ़ करती है और इसके साथ-साथ ये साँस की नाली को भी जो है वो साफ़ करती है। इस नुस्खे में जो दूसरी चीज़ है वो है काला नमक। काला नमक जो है वो हमारी साँस की जो नालियाँ हैं उनको नरम करता है और इसके साथ-साथ ये खुश्क और बलगम वाली खांसी दोनों के लिए मुफीद है। तीसरी इस नुस्खे में जो चीज़ है वो है अजवाइन। अजवाइन जो है वो हमारे सीने में जो अकड़न होती है खांसी कर के उसको दूर करती है और इसके साथ-साथ जो है ये हमारे सीने से बलगम को साफ करती है। चौथी जो चीज़ है वो है छोटी इलायची, जिसे ग्रीन कार्डमम भी कहते हैं। छोटी इलायची जो है हमारे गले की सोजिश को जो है वो कम करती है और आपके गले में हर वक़्त जो खिच-खिच और जो दर्द होती है खाँस-खाँस कर, ये उसको दूर करती है। और 5वीं जो चीज़ है वो है अदरक। अदरक आपको पता है एंटी इन्फ्लेमेटरी है, सोजिश को कम करता है और हमारे फेफड़ों को जो है वो साफ़ करता है। उसकी नालियों के अंदर जितनी इन्फ्लेमेशन है उसको दूर करता है और जो है हमारे फेफड़ों को रिलैक्स करता है। अब इसको बनाने का तरीका क्या है? आप 1/4 चम्मच जो है वो काली मिर्च एक बाउल में डालें, 1/4 चाय का चम्मच जो है वो काला नमक डालें और जो है 4 चाय के चम्मच जो हैं वो पिसी हुई जो है अदरक या कुटी हुई या अदरक पाउडर ले लें 4 वो इसमें मिक्स करें। 1 चाय का चम्मच जो है वो अजवाइन, 3 से 4 जो है वो अ, जो मैंने आपको छोटी इलायची बताई थी वो इसमें डाल दें। इनको मिक्स कर लें। इसके बाद आपने करना क्या है, आपने जो है वो 4-5 जो है छोटे-छोटे टुकड़े गुड़ के लेने हैं। थोड़ा-सा पानी बॉयल करना है, उसके अंदर वो टुकड़े डाल के हल्का-सा जो है वो गुड़ को जो है पकाना है। अब गुड़ जो है वो खालिस होना चाहिए, ये नहीं कि आप चीनी वाला इस्तेमाल करें। तो जब वो पेस्ट सी बन जाए, ज़्यादा नहीं पकाना, ना इसको ब्लैक करना है क्योंकि गुड़ का जायका जो है वो कड़वा हो जाता है। ये सारी चीज़ें उसमें डाल के उसको हल्का-सा पका के आपने उसको खुश्क कर लेना है, एक जार में डाल लेना है। अब इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि अगर आपकी उम्र जो है वो 18 साल से ज़्यादा है, तो आधा चम्मच जो है वो सुबह खाने के बाद आप इस्तेमाल करें, आधा चम्मच जो है वो रात सोने से पहले और जो है वो आप इसको गर्म पानी के साथ लें और खाने के बाद जो है खट्टी चीज़ या फिर जो है ठंडा पानी वो बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना, उससे जो है आपको नुकसान होगा। और इसके अलावा अगर आपकी उम्र जो है वो 16 साल से कम है, तो आपने जो है 1/4 चम्मच जो है वो इसका इस्तेमाल करना है। अब आपने इसको कितने दिन इस्तेमाल करना है? अगर तो आपकी खांसी जो है एक अब 15-20 दिन पुरानी है तो तकरीबन 6 से 7 दिन जो है इस्तेमाल करें, आपको मुकम्मल अफ़ाक़ा होगा। लेकिन अगर आपकी दायमी खांसी है तो एटलीस्ट जो है इस नुस्खे को 21 डेज़ लाज़मी इस्तेमाल करें। हामला ख़वातीन जो हैं वो अपने डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस्तेमाल करें। अगर आपको फ़ीवर है साथ तो फिर ये नुस्खा बिल्कुल ना इस्तेमाल करें और फ़ीवर जब सेटल हो तो लाज़मी कीजिएगा। नाज़रीन, ये बहुत ही आसान सा नुस्खा है और ये आपकी खांसी जो है वो दिनों में जो है वो ठीक कर देगा। उम्मीद है ये मालूमात आप लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट लाज़मी कीजिएगा।